चुन्नी कपड़े कपड़े धो रहे हैं नहीं मछली एंजॉय अरे रुको यार टाइम हो गया जंतरम मंत्रम ऐसा होता है हेलो गाइस वेलकम बैक टू अदर वीडियो। सो गाइस ये हमारे मामा जी हैं। चलो टाइम स्टार्ट करो। ये वही ब्लॉगर है वही ब्लॉगर है मनोहर शर्मा ब्लॉग। ठीक है तो आज हम खेलने जा रहे हैं गैस द मूवी चैलेंज और इसमें हमारे गैस तो वही हो गया यार। तो हमारे मामा जी जो है आज एक्टिंग करेंगे और ये हमारी टीम है इस तरफ बैठी हुई, ये अलग टीम है। चलो स्टार्ट करें। गैस करेंगे ठीक है। 1 स्टार्ट। 4 वर्ड का अक्षर है। एक कवारी सब पे भारी रुक जाओ ये तो क्या बना बाज हट गया। सेकंड वर्ड थर्ड वर्ड फोर्थ वर्ड 4 वर्ड है। पहला वर्ड बता। मनु कुमारी मैं कवारी मनु कुमारी मनु कुमारी मनु कवारी है। पहला वर्ड है कवारी ठीक है। ओए ओए सुनो पहला वर्ड है कवारी ठीक है। सेकंड वर्ड मन्नू ही प्रकाश गिरी। मैं बोल सकता हूं इंग्लिश ऐसे बोल सकता हूं। इंग्लिश हां ऐसे ऊपर नीचे। अगला वर्ड इंग्लिश में है। बैचलर फर्स्ट मनु कवारी लड़की नाम लग गया भाई। क्या बोलते हैं मीना रजिया में और रोहित यार गंद के अरे ने टीम बाहर कर दो यार। नहीं कवारी के साथी है आगे अलग है साथी बहुत सारी लड़कियां इस तरह से कवारी लड़कियां अबे इंग्लिश में इंग्लिश में है। बैचलर गर्ल्स KUWARI कुवारी इंग्लिश में। कवारी तो है। सेकंड थर्ड मनु कुवारी अरे कवारी लड़कियों को इंग्लिश में क्या बोलते हैं बस बैंड बजा क्या बोल रहा है बोल रहा है शादी से रिलेटेड कुछ ऐसे रुको लास्ट वर्ड क्या है। लास्ट वर्ड करो लास्ट वर्ड दो लास्ट वर्ड बोलो। 2 वर्ड का है 2 अक्षर का है। हाँ लास्ट वर्ड है 2 अक्षर का है। ओए सुनो एम्पायर मैं क्या होता है मैं खेल रहा हूँ नीचे यहाँ। देखो नीचे यहाँ ये 2 वर्ड का अक्षर है। 2 वर्ड का नाम दिया है। हां ये तो बहुत मुश्किल है। तो मुश्किल वर्ड है। इल्ले पहला वर्ड एक 4 लेटर हैं। शादी बस तब से ये आगे 4 शब्द मन्नू वो अनमैरिड बोलते हैं तब से बोल रहे हो। 4 वर्ड करो यार कैसे करो। अनमैरिड नागिन अनमैरिड 4 वर्ड कैसे हो गए यार। तोड़ो ना शब्दों को। मैरिड मैरिड में भी 4 वर्ड अब क्या नहीं आ रहा बताने तुम करके दिखा। ठीक है अब उसके 2 को कुछ ऐसा बनाओ बीच के शुरू के जिससे कुछ मिलता जुलता हो। मैं एक निकाल मेरा। ठीक है लास्ट 10 सेकंड्स इंग्लिश 10 मनोहर 8 7 ठीक है कुंवारी को क्या बोलते हैं मैं बार बार इंग्लिश में वो शादीशुदा है तुम कुंवारी। क्या ओके मूवी का नाम है मिस टनकपुर हाजिर हो। इटने को पूरा लगा दिया बड़ा सीधा यार। इंग्लिश में नहीं था उन्होंने पहली बार अरे मैं बताता हूँ उसको। ना मैंने बता दिया तेरे को। मैं नाम टेक्स्ट को बार-बार ठीक है यही ना। माइक करना उधर यार। हाँ क्या बोलूं मैं दूर रख रहा इसको। कितने वर्ड यार? दोस्तों आपके सामने
ठीक है 2 6 ठीक है वो बड़ी यार नहीं कुछ नहीं बोला। देखो इस हमारे सामने अभी और कुछ समूह दिख रहे हैं। रेन बार दिखाऊंगा, याद कर लो, मैंने भी याद किया था। जल में इंग्लिश में बटन कर दो सारे। सेकंड वर्ड का फर्स्ट है जल ना पंखा ऑफ कर। पंखा बंद। नहीं ए भाई याद कर ले, लास्ट बार दिखाऊंगा ये कभी मुंह से कह रहे सही। दूसरा बता, तू आगे वाले बता। नहीं है ना नहीं है ना है ही हिंदी में नहीं, है नहीं ना है। ना को हिंदी में और क्या बोलते ना ही है ना ही है ना ही है नागिन घूमना अब आगे से सिर्फ 2 वर्ड ही देंगे नहीं। मूवी के, 2 वर्ड से ज्यादा नहीं। बहुत टफ हो रहा है। तुमने मुझे ऐसा नाम दिया, मैंने इससे खतरनाक दिया। हिंदी में और क्या बोलते हैं जलाना। नहीं नहीं नामुमकिन घोड़ा। ना तो है उसमें है नहीं है न तो है ना व्यूज अच्छा है। हाँ यार तू याद कर ले पहले हाँ तो याद कर ले। हो रही है रंजी पेन छोड़ ये मूवी का नाम बताएगा क्या जब उसको खुद को याद नहीं हुआ? याद नहीं हो रहा अगले कोई वर्ड बता दे कोई उड़ना मछली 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 कौन सा वर्ड है जल में मछली बन गई एंजॉय नाचती मछली टाइम हो गया कि नहीं हुआ? जल में मछली नाचती नाम ही जैसे भाई नहीं भाई, नाम ही बता दो भाई, वो नहीं आएगा हमको अरे याद। रुक जा टाइम है टाइम लेके भी कुछ नहीं हो पाएगा। जल ना पगली चल सेकंड अब हो गया आगे सेकंड कुछ और है ना ना के का- अलावा कुछ और है कोई बात नहीं अगला तू कर सकता है? उड़ना चल तेरे को मौका मैं करूंगा। नाचो नाचो। जल ना छोड़ो नृत्य करो बिल्कुल सही बिल्कुल सही। नाम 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 बताओ नाम बताओ जल बिन मछली, नृत्य बिन बिजली। और क्या? हाँ। ये तो ऐसे कह रही है जिसको सारे नाम पता था, कह रही है अच्छा बिन बिन नहीं यार, बिन नहीं है ना, चेंज हुआ ना दिमाग नहीं है ना। हो गया? ये बिन इसका बिन पता क्या? बहुत ही जबरदस्त नाम दिया हमने और दूसरी टीम ने बहुत प्रयास किया जिसमें उन्होंने एक बहुत ही अच्छा नाम ढूंढ लिया था नृत्य, लेकिन वो अपनी टीम को नृत्य करवाने के लायक नहीं हो पाए और बुरी तरह से हार गए। अब नाम हमने कम से कम थोड़ा तो ढूंढा, इनको तो एक वर्ड भी पता नहीं चला तो हाँ। ज्यादा ना बोले क्या लगता है आपको कि आप इनको पछाड़ पाएंगे? अरे 5 मिनट का टाइम दिया है ना, हाँ। अगर 2 वर्ड का होगा ना। बार बहुत ही प्रतिभावान खिलाड़ी मिस्टर प्रवेश शर्मा, गांव नाल्टी, तहसील बम। वो रहने दो, ये हमारे मामा जी हैं, इनको हमारे आज तक एड्रेस का पता नहीं लगा, तो वो गांव हमारा नाल्टी बता रहे हैं और तहसील बम बता रहे हैं, जबकि गांव हमारा बम है, तहसील हमारी घुमारवी है। तो नाल्टी क्या है फिर? नाल्टी भाई हमारा पड़ोसी गांव है। अच्छा ठीक है। एक तो नाल्टी को यही पता नहीं लगा, मामा नाल्टी को के नाम के नाम मामा के नाम पे धब्बा है, कंस मामा। धम्मा धम्मा नहीं धब्बा, धब्बा धब्बा ठीक है। कंस मामा, इसको आज तक यही। तो अच्छा आगे सवाल पे चलते हैं। विपक्षी टीम स्ट्रेटेजी बनाते हुए, यस विपक्षी टीम की हार पक्का है क्योंकि हमारा बहुत ही होनहार खिलाड़ी आ चुका है गेम में। अब आप अपनी सीट पे बैठ जाए। अपनी सीट पे बैठ जाए और ओके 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 अब मैं आ गया हूँ सामने गैस करने में, तो हमारी जीत पक्का है। चलो बोल बोलना नहीं है तुझे। स्टार्ट ओन एक्टिंग दक्षु के पास नहीं एक माइक उधर, तुमने कुछ नहीं करना है। विपक्षी टीम का रिएक्शन ले लेते रहना बीच में। हम बीच में वो करते हैं चल भाई बोलो। 2 वर्ड की मूवी है। ओके दो शब्द हाँ बोल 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 क्या बात है, पहली बारी में गैस कर लिया हमने। बहुत बढ़िया। ये जानी चाहिए दूसरी टीम की। वो बोल डायरेक्टली नाम बोला, पूरी मूवी अड़ी है ना। इसके लिए सिर्फ 3 मिनट है 3 मिनट है मुंह नहीं खोलना, मुंह बंद, मुंह पे टेप लगा दो। तुम्हारे 2 बार निकली मूवी। गो फॉर इट। फिजिकल हो रहा है, फिजिकल हो रहा है। चलो चल। यार लड़ाई हो रहा था। पानी साइन जल, वेव, कॉस जल, बोट नाव चप्पू चप्पू शिप हवाई जहाज वायुसेना वायुसेना आया समझ में, सब कुछ है। वायुसेना अरे ये एयरफोर्स में, जहाज हाँ एयरफोर्स में सब कुछ है। जहाज मैं जहाज पहला वर्ड जहाज
जाने दो इंग्लिश में? हवाएं चल रही हैं। अरे पनडुब्बी बोल पहला वर्ड ओ मुंह बंद। जहाज, गया जहाज उड़ गया। फट गया। जो हाँ ज से स्टार्ट है। जज्बात, जय माता दी। इसका ओहो। दूसरा है जज, दूसरा जाने दो क्या है? जाने चलो दो चलो क्या है? जाने दो ना नी के बीच में ज दो वर्ड के टीममेट हाँ। ज टीममेट जा। पे गुस्सा होता है यहाँ पे। नहीं चल गाइस फायर, 3 मिनट टाइम अप टाइम अप जामतारा, टाइम अप अरे रुक रे यार, एक तो टाइम हो गया जंतरम मंत्रम, ऐसा होता है। टाइम से पहले किया हमने। जीत गए हम, जीत गए। देखो मैंने बोला था ना, नहीं टाइम मिला, हमने बोल दिया था। दो शब्द थे सर। देखो अब सुनो मेरी बात, सुनो आपने भी बोला हो गया। आप भी से कब से लगे हो मेरे को बोल, इशारा हम दे रहे करने, यही होता है इशारा मेरे को रोक रहे हैं। रोकना था हमने, उन्होंने नहीं रोका। मेरे को हम जीते हैं, हम जीते हैं। आपकी खुशी के लिए आपको जीत मुबारक। यस चलो रोका नहीं हमने, रोकना था ना, काटना था बीच में। स्टॉप। कैसा लगा आपको? अरे बोलना बहुत जबरदस्त खेले आप, बहुत ही बढ़िया। टाइम लगा मनु के लिए तालियां। मेरे को, मैं बोलने वाला था मनु मासी, हमने बचपन में बहुत देखी है वो मूवी, ठीक है? मैं बोलने वाला था, एक्सप्लोर नहीं करना जीत को ज्यादा। अगला मैंने बहुत देखी है वो मूवी, यहाँ मिल नहीं रहा था मेरे को, ओपनिंग नहीं मिल रही थी। तार तक तो मैं भी आ गया था। मैं बोला ना, दिलरुबा टांगे वाले। नहीं हमारी ओके ना? सीधे इसका नाम चलेगा। नहीं सीरीज नहीं भैया। ठीक है ठीक है, ओके, कुर्सी 1 किलो। चलो भाई टाइमर लगा। सो आई विल गिव दिस जांग को इंग्लिश में डी लाइक मोटा तेरा दिमाग है जा। हिंदी में जांग जांग दिलरुबा जांग अब इनको करूंगा, इनको भी करो यार। हिंदी में दिलाऊंगा तुमको, बालियां हंसाऊंगा। बालियां इनको भी करो ना। जाने बालियां ये दोनों की यार टीम बनी हुई है। ए तुम क्या कर रहे हो? बाकी तुम भी कुछ करो। फर्स्ट वर्ड कंप्लीट यार एक टीम यार क्या कर रहे हो? तू भी कुछ गैस करे तो आपस में अरे क्या हो गया? आप दिलाओ टांगे वाली टांगे वाली दिलरुबा टांगे वाली हो गया बालियां बुलियां उनके पास यार ऐसे चलेगा। सच में आपके पास नहीं। इंग्लिश यार ये ना बीच में रोक भी रहे हमें, आप लोग मुंह की तरफ देख रहे हो कि क्या बोल रही है, और इनको भी रोको ना यार। ये लोग खुद ये फुल्ली इन दोनों की टीम तोड़ो, ये दो आपस में। चलो मेरे शेर वो लाड़ी नहीं थे और भी रखे यार गलत है, आपके बारे में नहीं कर रहे हैं हम। नहीं अरे ऊपर वाला है, ऊपर घर वाला घुमा घुसुदा घूमे लगता है घुसुदा। ऐसे होता है गुम हो गया घुमा, गुस्सा क्यों कर रहा है? घुमा है उसमें, वाला वर्ड हो गया घुमा, वाला वर्ड घुमा। घुमा घुमा गोलमाल तो नहीं है एक बार की मूवी है। सेकंड पार्ट घुमन टाइम दे, टाइम रहा। सलाम हवन करेंगे यार आप लोग बोलो, सब सो रहे होंगे, बच्चे सब रो रहे होंगे, क्या करेंगे? देखो ना, बच्चा बैठना बिच्चा क्या सो यार हर्षनी एट बचा है कुछ। बिन्ना बिन्ना बिन्ना
नहीं आई पधारिए, स्वागत है आपका। बैठना, चेयर, जगह, स्थान। अरे वाह, क्या बात है, जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी। अरे जय माता दी बोलो। स्थान, गुमा स्थान। अरे वाह, चलो हो गया। यार देखो, कौन गया आप पता क्यों पूछ रहा था? लड़की को पूछ रहा था। आप गुम्मा गए थे ना। वो गुम्मा सुन के खुश हो गए। गुमा स्थान। वाह वाह, क्या मूवी है गुमा स्थान। अभी हम नाम दे रहे अरे हैं। ये इजी है, ये इजी है। इजी है, कोई बात नहीं। आराम से बोला कर। ये सब जोड़ने वाली तेरी बच्ची। ठीक है, चल पड़ेगा। ये हाँ ये, बस यही है। हाँ यही है, इजी है ना। तुम्हारा दिमाग है। चलो आराम से बोला कर, सब जोड़ने वाली चीज़ बोल रही है। शट योर माउथ हो गया है, वैसे भी बोल रहे हैं बहुत खराब है। फंटूरा, फंटूरा, फैंटम, फैंटम। फना? अरे वाह, ठीक है। यार भाई, देखो अभी मैं गेस टाइम सबसे Sharks now. चप्पल है नीचे। एक वर्ड है। इंग्लिश चुन्नी, कपड़े, कपड़े धो रहे हैं। नहीं, धोबड़। धोबड़। नहीं, उठाना, उठा लिया। उठाना। उठाना कितने वर्ड है इसमें? पूरे उठाना वर्ड है। एक ही वर्ड है। उठाना एक ही वर्ड है। उठाना है ना? क्या वर्ड है? उठाना, उठाना, उठाना। उठान। हाँ उठान, बस ठीक है। उठानी है, उठानी है। एक ये है। हो। अरे बोले देखा कौन सा? उठानी है, उठान है। उठान। अरे वो कैसी है उठान? ना ये हमारा बंदा यूएस से पढ़ के आया है, उत्थान बोलता है। इंग्लिश भी इसका हर के चलेगा। और ये यूएस से पढ़ के आया है, उत्थान को उत्थान बोलता है। कौन? मैं थोड़ा ना बोलता हूँ। उठान। दो क्या हुआ? हो गया हो गया। अब हो गया। और हम इंग्लिश एक्सेंट बोलने वाले हैं। टाइम लगाओ। टाइम हो गया। ओ, पढ़ तो लिया किसी ने। चलो 12-15 से। एक ही वर्ड है। काट के, ठीक है। पहला। स्टार्टिंग का। बोलिए। बोलना, उड़ना, चिड़िया, बाल, ए भाई ये सारे चिड़िया। चिड़िया उड़, सिर पे बैठ गई। सिर पे बैठ गई। बाल, बाल, बाल। जुए, जुए, पट्टी निकाल ले बाल। सिर पे पट्टी। काला। काला काला कौवा, भैंस को सांप। मैं भी मैं बोल रहा बोलिए, हूँ। अरे बटरफ्लाई काबू, क्या बोलती हो? क्या अरे बोलती हो? अरे यार अरे उठा के लाना यार सब जगह बस उठान टाइम कुर्बानी मैं तेरे खातिर। तेरे टुकड़े कर दूंगा। अरे तुम भी तो पार्टिसिपेट करो भाई। अरे वंशु को क्या चल रहा है? ऐसे नहीं करना चाहिए यार, एक ही प्लेयर खेल रहा है तुम्हारे, इन दोनों की जोड़ी चल रही है। आ जाओ जल्दी आ, देख कैसे हारती है टीम, देख तेरी। चुप यार स्टार्ट हुआ होगा। अच्छा नीचे नहीं है उठना ले। बाहुबली यस बाहुबली। टच किया यार, टच किया। का ब कबूतर। कबूतर काबिल कुछ नहीं है। टाइम हो गया। टाइम देखो। हो गया ना? 2 मिनट से हो गया टाइम ओवर। टाइम ओवर हो गया टाइम ओवर हो गया। ये देखो हो गया। ऐसे रिकॉर्डिंग लगती है, तुम बेवकूफ बना रहे हो यार। मुझे याद है। स्टार्ट हुआ था इसमें 12 मिनट। अपने भाई को पता होता है। अरे उसकी आंखें बड़ी बड़ी होती जा रही है। और माइक उधर। नाम देख रहे हो। ढूंढ लेते हैं अपनी बारी। उसकी आंखें बड़ी बड़ी होगी भाई। वो भी सुन के उसको ही समझ नहीं आ रहा। टाइमर ऑन हो गया भाई। अभी अभी जस्ट होगा। ठीक है, हम नहीं करते चीटिंग। हम नहीं करते चीटिंग आपकी तरह। नो नाउ बोलो। हाँ मुंह से नहीं बोलना। हाँ 2 शब्द है, काट दे, सबको काट दे तू, बीच में से चितड़े चितड़े कर दे। हाँ
दूसरा उसका दूसरा शब्द पहला क्या है? दूसरा बता रहा पहले। अच्छा दूसरा बता रहा पहले। बंदा ऐसे करना। हाँ सुंदर सुंदर सुंदर, ये कुछ सुंदर नगर इसके बाद सुंदर अरे सुंदरी सुंदर पहला वर्ड बिछाई। डुबकी मारती ऐसे देख ले, ये देख 3000 करो। कोई और नहीं, और बोलो बोलो बोलो। तोड़ दो फिर नारा जा रहा है। अरे तू बड़ा उठा। पहला वर्ड में कितने लेटर है? सारे 26 के 26। काट दे उसको। पूरे चैलेंज करके बोला उससे नहीं होगा। पहले 3 काट दे, पहले 4 काट दे, 5 काट दे। हाँ पहला काट रहा है तू। मनु माँ हाँ मगरमच्छ, चुप ले दे। मक्की, मनाली गोवा। मिंजो तिजो, एक बंदे फुल टाइम हो रहा है। ओए मिंजो तिजो, एक वो सुंदर वाली देख रहे पुरानी हैं। मूवी है। मच्छर मच्छर, अभी तक क्या बोला? अभी एक पुरानी मूवी है। इससे पहले क्या बोला? नहीं है। पुरानी है, मच्छर वाली है। शोले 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 डिश, सुंदर ठाकुर। वो कौन सा है? 40 चोर कौन सा? पहला वो हो गया। 40 दूसरा प्रवेश और 40 चोर वाला कौन सा है? हाँ EU स्वर्ग से सुंदर। अरे वहाँ से है। वाह, स्वर्ग से सुंदर। स्वर्ग से भी सुंदर। क्या बात अरे है। अली बाबा के 40 चोर यार। यार उसके अंदर सुंदर खजाना। अब हम भी तो करते हाँ। हैं। एक मिनट बचा, इनको कर लेते। एक मिनट बचा। महालक्ष्मी सुंदर। अरे वाह, जय माता दी। कॉन्फिडेंस तो है। क्या बात है। 10 on 10। दूसरा वर्ड है सुंदर। ठीक है, सुंदर पूरा है। मोह के बीच में कुछ और बाद में लास्ट में सुंदर है। सेकंड वर्ड है सुंदर का। वो नहीं। सेकंड वर्ड बहुत सुंदर है। सुंदर अरे सुंदर लग गया, उसको छोड़ दो। सुंदर में मिल रहा है। लास्ट 30 सेकंड। नहीं मेरे को पता सुंदर क्या घर है भाई। लैंड ऑफ माय गॉड। एक बढ़िया हवेली है। 7 करोड़। बात करें उसका नाम था ही नहीं। नहीं। ऐसे कैसे नाम दे दिया? लास्ट 20 सेकंड्स। भाई थोड़ा हिल तो जा। ऐसा वो जोर से मेरी कोठी सुंदर लग रही है, मेरे को कोई टेंशन नहीं है। लास्ट 5 सेकंड। अगर यही वर्ड मैं कर लूं तो नहीं। छोड़ दे, नहीं होगा। तब तू भी नहीं कर पाएगा। हार निभानी है। दूसरा नाम मत बताना। गर्म गर्म पानी का ठगंदर। वो गुम्मा साथ नाचते तो हम बता हो दो। गया, टाइम नाम मत बताना। कौन है? दिख रहा है। रुक जा। तुम भी टाइम स्टार्ट होता है हनी। टाइम सैफुद्दीन है। उसके बिना तुम कर नहीं सकते क्या? क्या? हम टीम वर्क करते हैं। गैस करने में ये कहते चलो गैस करने में बहुत अच्छी है। नहीं नहीं, हम अपने प्लेट्स की वैल्यू वैल्यू करते हैं। ऐसा बोलो कि आपको कुछ नहीं आता है, आप न लो। वो तो दिख ही गया। वो तो दिख रहा है ना, तभी दैट्स व्हाई वी आर वेटिंग। ओके, हमने इजी वर्ड दे रहे हैं आपको, ठीक है? हमने भी हमने इजी दिया था, ठीक है। सुंदर कोई अच्छा नहीं वर्ड नहीं था, ठीक है। तुमने दिया कुछ? उनका नाम है किसने दिया? मीनाक्षी। स्टार्ट करें। हमने तो मनीषा है। तो उसके बिना खेलेंगे। मनीषा की पहले अंजलि का मीनाक्षी है। मेरे को याद नहीं आया अच्छे से। याद नहीं आया बोल। हाँ। चलो आज पता लग रहा है। Time- हमें नहीं पता प्लेयर क्या कहेंगे। वो हमारा टाइम स्टार्ट होता है अब। टाइम स्टार्ट हो गया। टाइम स्टार्ट टाइम स्टार्ट हो गया। टाइम स्टार्ट हो गया। वो अकेले दो। हाँ चलो स्टार्ट। कितने वर्ड? देख लिया? रुको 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 रुको, इसे देख लिया। स्टार्ट कर दो। इसे देख लिया ना मैं। तूने नहीं बोला, तूने नहीं बोला। मामला जरा आपके नाम चल रहने नहीं क्या नाम था? चलो टाइमर लगाना ना यार। 3 सेकंड 4 सेकंड ऐसे हो गए। फर्स्ट पार्ट। काट दो। भूल गए। टाइमर लग चुका है। हो गया। ओ हार मान लो, जब हार पक्की हो तो मान लेनी चाहिए। तूफान दे दे। दिखा भी देंगे। नीचे बैठ। अब ये आपस में यार बातें कर रहे हैं, इधर सामने आओ। उसको बोल रहे हैं। अरे बोल रहे तो बोल रहे हो यार, तो बोल रहे हो। पूछ रही हूँ मैं। नहीं पूछते, नहीं पूछते। हाँ, पूछना नहीं है, बोलना नहीं है, कुछ नहीं। जैसे इसका नाम डी से स्टार्ट होता है ना, इसकी तरफ इशारा करते हाँ, इसकी तरफ इशारा करो। अगर कोई- रोहित मियां नाम है इसका, किसी को खोल दो। कोई भी पार्ट बता दो। चुप रहने को बोला तो नहीं दे रहे। मंचू। भूल हो गया। उधर क्या है? गाड़ी। हवा हवा। अरे डांस डांस एक बार में बता दे। एयर ये हवा जलपरी। हवा हवाई
अरे स्टैचू तो नहीं बन बिल्कुल ओए स्कूटर कोई गाड़ी नहीं है। गाड़ी नहीं है। फटफटिया तो ये क्या है? हायाबुसा गाड़ी नहीं है यार। हायाबुसा गाड़ी नहीं है, मोटरसाइकिल तो क्या है? इंसान स्पीड इंसान स्पीड डोलना नहीं हो पाएगा। इसको 1 मिनट एक्स्ट्रा दे देना। इसे सोचने का टाइम दे। आधा मिनट दे देंगे हम इतनी पैथेटिक परफॉर्मेंस के बाद। ये डांस कर रहे हैं। ऐसा तो कैसे होता है? गाना वो देखो क्या वो देखो चाबुक। गाड़ी फिर से घोड़े वाला नहीं अब खत्म हो चुका है। घुड़सवार टांगे वाली घुड़सवार मैं तेरा हीरो गुड़ गुड़ मीठा गुड़ हाँ सेकंड पार्ट गन्ने का रस गन्ने का जूस 20 रुपए हो गया टाइम देखो सवाल नहीं मैंने ग्रेस मिलेगा। बताओ बताओ कोई बात नहीं, आप बताओ। मैं 1 सेकंड में गैस करवा दूंगा इसको। नहीं आगे का वर्ड है ये आपको गुड़ पता पहला है। वर्ड है सेकंड वर्ड नहीं मैं गैस करवाऊंगा सामने जाके। कलर घुड़चड़ी ये नहीं है, ये है ही नहीं। घुड़चड़ी तुम लोग हार गए। हार गए हो, टाइम हो चुका है। खुश रहो। अब सुनो, ये वर्ड मैंने पहले बोल दिया था। कब बोला? माइक पकड़ो, माइक दीजिए आप। मामा क्या है? स्टार्ट। क्या रहे हैं बताइए कितने वर्ड हैं? ओके पहले वर्ड बता दो कितने हैं। एक ही वर्ड तो बता दे कितने, एक हैं दो हैं? डिस्टेंस मेंटेन वो भूल गया। नहीं 1 मिनट वो भूल गया। कोई टाइम निकाल हाँ। हाँ लगा दिए कितने वर्ड हैं? 3 वर्ड। ठीक है, पहला दूसरा 3 वर्ड है। तीसरा था जस्ट माइन्यूट दूसरा पहला का वर्ड फर्स्ट वर्ड एक और दूसरे का फर्स्ट वर्ड एक और 11 दूसरे का फर्स्ट वर्ड हाँ ठीक है एक क्या मैच कर रहे हो? ये 2 का 1 ऐसा तो है ये मैं भी सोचने लगी ये क्या ऊ है ओ है ओम शांति ओम ओम शांति ओम। यस ओम एक ओ ओम की दुल्हनिया। ओ बस ओ ओम भाई देख ओ लो। आगे माय गॉड सेकंड वर्ड ओ हो गया हो गया, ठीक है। हाँ। उसके बाद पहला उसके बाद पहला वर्ड बता रहा है अभी सेकंड वर्ड वो है। हाँ ओ लकी। अलग क्यों है? बिलाई ये गलत इशारे नहीं करने। मार। पिटाई इंग्लिश कुटाई हिंदी धुलाई कुटाई होती हिंदी है? में भाभी आपको पीटते हैं भैया। रगड़ना। कड़छी रगड़ने को और क्या बोलते हैं? फ्रिक्शन। भाभी भैया को रगड़ती है फ्रिक्शन के साथ। फिजिकल वायलेंस रगड़ने को और क्या बोले हैं? मार दूसरा वर्ड। हाँ बोलो उस पे ही दूसरा वर्ड पहला लेटर क्या है उसमें? वही तो बता वही रहे तो बता रहा है ये। माँ से रगड़े पहला लेटर क्या है? इसमें नहीं ये मिलेगा। ऐसे नहीं है, कहीं ये और लेटर नहीं है। वर्ड्स पे नहीं करना। कोई वर्ड से बता सकते हैं। ABCDEFGHIJKLMNOPQRS ऐसे लास्ट जेड। हाँ
झटपट झटपट फटाफट झाड़ो झाड़ू से मारते हैं। झाड़ू तो सिंपल ही कर दूंगा। जबरदस्ती पिटाई जबरदस्ती जबरदस्त ओह जागो जागो ग्राहक जागो। 30 seconds left. अबे मेरे को छोड़ मारो जमुना पार जमुना पार मारो। जो मत मारो इतना। जय हो बहुत छोड़ अच्छी कर ले। एक्टिंग की है, एक्टिंग बहुत अच्छी की है। कुछ छोड़ कर ले। आशु भैया को इतना मत मारो। जुआ अरे मारने को कहते जैसे जर्नी जुआ का भी कुछ है जैसे भी नहीं है यार। झा बोल क्यों रहे हो? 10 सेकंड। 10 होता है ऐसे जब एक्सप्रेस नहीं कर पाते तो गुस्सा आता है। 7 6 5 मेरा तारा कहीं ना ना फिर जुल्म का मार से मार क्या रही है, जुल्म हो रहा है, जुल्म कर रही है मामी। कर रहे थे कह रहे जुल्म जुल्म वो जुल्म में पिया सितम। बहुत गैस यार, जेड बोल रहा हूँ, आपने बोल दिया जेड, फिर से जे से गैस कर दिया। क्या यार, जे से गैस किया जा रहा है, जेड बोल रहा है बंदा, जे। वो वीडियो कैसी लगी आपको गाइस? लाइक शेयर एंड कमेंट कर देना। कुछ नया कंटेंट था तो बस लाइक कर देना। इसका अगर सेकंड पार्ट चाहिए तो जल्दी लेके आ जाऊंगा मैं, और कमेंट में कर देना अगर चाहिए होगा तो, ठीक है? तो जल्दी आ जाएगा सेकंड पार्ट अगर आप चाहते हैं तो। मिलते हैं किसी और नए व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।